أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم أحمد ربي الله خير مالك مصليا على النبي المصطفى وآله مستكملين شرفا وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے عافیت سے ہوں گے اور آپ سب لوگوں کی جو صحت ہے وہ بھی سلامت ہوگی کل ہم نے سورہ یوسف میں کور کیا تھا ایک تو یوسف علیہ السلام کے خلاف جو ایک سیکرٹ پلان کیا گیا تھا اس کا پارٹ ٹو ہم نے کنٹینیو کیا تھا اور اس کے بعد ان کا اس راہ چلتے قافلے والوں کا اٹھا لینا ادھر سے لے کے اور مصر کے بازار تک کا سفر اس کے بعد عزیز مصر کے گھر کے اندر ان کا ٹھکانہ بننا اور اس کے پیچھے کیا بڑی بڑی اللہ تعالیٰ نے حکمت بیان کی وہ ہم نے کل کور کی تھی. اچھا آج کیا ہے اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتے ہیں ولما بلغ اشدہ جب یوسف علیہ السلام اپنی ایک میچیور اور پیک جوانی پہ پہنچے تو آتیناہ حکم و علم تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ہم نے پھر ان کو حکم حکمت اور علم یہ دو چیزیں عطا کیں وکذلک نجزی المحسنین اور اسی طریقے سے ہم جزا دیتے ہیں محسنین کو. اس میں ایک بڑی پیارا لیسن یہ ہے اللہ کی طرف سے بھی ہمارے لیے وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ نے یہ دو چیزیں پہلے کیوں نہیں عطا کی بعد میں کیوں عطا کی اور یہاں پہ لفظ جو آتا ہے اشدہ کے یا بلغ اشدہ کے الفاظ کیوں آتے ہیں کہ جب وہ اپنی پیک جوانی پہ پہنچے اور وہ بڑی کاٹ کاٹ چکے تھے اور بڑی تکلیفیں اور آزمائشیں دیکھ چکے تھے اور اپنے گھر والوں سے بھی دور رہ چکے تھے اور انہوں نے اپنی زندگی کے اندر حالانکہ ان کے ماں باپ زندہ تھے لیکن یتیم کسے کہتے ہیں وہ بھی دیکھ لیا حالانکہ ان کے ماں باپ فقیر نہیں تھے تو انہوں نے یہ بھی دیکھ لیا مسکین کسے کہتے ہیں
उन्होंने एक तरीके से जिलावतनी भी देख ली, एक तरीके से हिजरत भी देख ली। तो एक बड़ी छोटी उम्र के अंदर उन्होंने बहुत कुछ कवर किया जो एक प्री रिक्विजिट होता है इमामत का और लीडरशिप का। तो सवाल ये है, पहले क्यों नहीं दिया गया, बाद में क्यों दिया गया? तो कुरान की और भी बहुत सारी आयत हैं, अल्लाह ताला कहते हैं सूरह निसा के अंदर ही, वबतलुल यतामा हत्ता इदा बलगु निकाह, कि ये जो तुम्हारे यतीम बच्चे होते हैं ना, तुम इनको इनके जो माल हैं वक्त से पहले ना दो इनको, बल्कि तुम क्या करो, इनका तुम इम्तिहान लो, हत्ता इदा बलगु निकाह, यहाँ तक कि वो एक बड़ी पुख्ता उम्र को पहुँच जाए, और वो जो जिसम सने रुश्त भी कहते हैं कि जिसमें उनकी अकल इतनी हो, मेच्योर हो, उनको पता हो कि उन्होंने उस रिसोर्स को किस तरह इस्तेमाल करना है। तो इससे ये बात ही पता चलती है कि बहुत सारी चीज़ें अगर हमें वक्त से पहले मिल जाएं तो वो हमारे लिए बड़े नुकसान का बायस बनती हैं, और बहुत सारी चीज़ें हमें वक्त जो पीक टाइम होता है उसके बाद मिलें तब भी बड़ा नुकसान का बायस बनती हैं। तो ये राइट टाइम, राइट डायरेक्शन और उस राइट टाइम के ऊपर राइट चीज़ का मिलना, ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी बड़ी नेमतों में से एक नेमत है। कभी कभी इंसान ऐसे दौर में होता है जहाँ पे उसको अक्ल व शऊर ज़्यादा होता है, लेकिन ऐसे दौर में अगर उसको उस ये राइट टाइम है, अब उसमें अगर उसको जो है अच्छी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं मिली, या वहाँ पे उसको अच्छा एक्सपोजर नहीं मिला, या वहाँ पे उसको अच्छी डायरेक्शन नहीं मिली, तो बड़े फिर मसले मसाइल पैदा हो जाते हैं। तो ज़िंदगी के अंदर ये जो राइट टाइम के अंदर सही वक्त के ऊपर और सही जगह के ऊपर, सही वजह के ऊपर सही चीज़ का मिल जाना, ये अल्लाह ताला की हिकमतों में से बड़ी हिकमत है। और इंसान का ये सोचना कि भाई किस चीज़ का अभी मेरे लिए टाइम है और किस चीज़ का मेरे लिए अभी टाइम नहीं है, तो अल्लाह ताला ने भी इस चीज़ का बड़ा वेट किया, हालांकि चाहता था वो बहुत पहले ही बहुत कुछ दे सकता था। तो जब वो जवानी में पहुँचे पीक पे, तो अल्लाह ताला ने दो चीज़ें अता की। अच्छा, इससे एक और बात क्या पता चलती है कि जब आपके पास एक बड़ी ताकत, बड़ी पावर जब आती है, तो याद रखिएगा उसके साथ एक बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी, बड़ा इम्तिहान भी साथ में आता है। ये मतलब नहीं है कि आपने पढ़ना लिखना सीख लिया बहुत कुछ तो अब आपको जो है ना आगे जो पेपर मिलेगा वो बहुत छोटा सा मिलेगा, नहीं। यहाँ पे आप देखें यूसुफ अलैहिस्सलाम के सारे जो इम्तिहान थे उसके मुकाबले में ये जो अब इम्तिहान और बला आ रही है ये सबसे ख़तरनाक थी। और ये आई भी कब, जब अल्लाह ताला ने उनको एक मेच्योरिटी के, उनकी एज की उस पुख्तगी के लेवल तक पहुंचाया, और उसके बाद उनको उस प्रोसेस से गुजारा, फिर उनको जो है ना वो नबूवत अता की, अल्लाह ताला हुक्म व इल्मा कहते हैं, वकदालिक नज़ुल मुहसिन। अब आगे क्या है, अल्लाह ताला कहते हैं वरा वदत हुल्लती, अब जिस घर में वो रह रहे थे जिसको हम जुलैखा भी कहते हैं, अल्लाह ताला बेहतर जानता है उसका असल नाम क्या था, तो फॉर इमेजनरी नेम हम उसको जुलैखा कंसिडर कर लेते हैं। तो अब जिस घर में वो रह रहे थे, क्योंकि यूसुफ अलैहिस्सलाम सिर्फ खूबसूरत नहीं थे, यूसुफ अलैहिस्सलाम एक नबी की बेटे थे, और जैसा कि मैं हमेशा बताता हूँ अल करीम, मुबनुल करीम, मिबनुल करीम, मिबनुल करीम, मतलब वो इतने इज़्ज़त वाले थे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब किसी ने पूछा कि दुनिया में सबसे अच्छी लिनीज इंसानों में कौन सी है, तो उन्होंने बताया कि ये यूसुफ अलैहिस्सलाम की लिनीज है, इनका शजा नसब, इनका जो ख़ानदान है या इनकी जो फैमिली ट्री बनती है वो है। क्यों? क्योंकि यूसुफ अलैहिस्सलाम, उसके ऊपर जो है ना याकूब अलैहिस्सलाम, बिन इसहाक, बिन इब्राहिम, मतलब जद्दी बुश्ती जो है नबियों से भरे हुए। तो जाहिर सी बात है उस चीज़ का जो असर होता है वो बच्चों के ऊपर ज़रूर आता है जब नबवी घर हो। एक इसको हम कैसे कंसिडर कर सकते हैं, कैसे समझ सकते हैं, इसको आप ऐसे समझें कि जैसे कि आज भी बहुत सारी ऐसी फैमिलीज एग्जिस्ट करती हैं हमारी सराउंडिंग के अंदर, जिनकी पीछे से कहीं जो है ना कोई नवाब थे, या कुछ ना कुछ जो है ना उनकी किंगडम थी, या कोई ना कोई रियासत वो चलाते थे, तो उनके एक आदाब थे, अतवार थे, कल्चर थे, कुछ नॉर्म्स थे उनके, जो बाकी सोसाइटी में उस तरह एग्जिस्ट नहीं करते थे। अब भले वो उस तरह से उनकी चीज़ें ख़त्म भी हो गई हों, लेकिन कुछ ना कुछ उनके जो असरात हैं बड़े पॉजिटिव वो आपको ज़रूर दिखते होंगे। तो ये चीज़ें होती हैं जो ख़ानदानी कुछ कहते हैं, जिस तरह हम कहते हैं यार ये बंदा ख़ानदानी है, तो वो ख़ानदानी बहुत सारी चीज़ों के अंदर सामने दिख जाता है कि ये ख़ानदानी। तो इस तरह के बहुत सारे, उसके बाद उस एज के अंदर जहाँ खूबसूरती अल्लाह ताला ने उनको अता की, तो साथ साथ वो एक प्रोसेस से गुजरे हुए थे, इतनी काट काटी हुई थी जिससे एक इंसान के अंदर एक बातनी खूबसूरती पैदा हो जाती है। बहुत सारे खूबसूरत लोग अगर आप देखें, वो अगर बातन से उतने खूबसूरत ना हों तो उनकी वो खूबसूरती उतनी मल्टीप्लाई नहीं होती। जब ये अल्लाह के रसूल सल्लम जो है ना ये दुआ करते थे, अल्लाहुम्मा या अल्लाह, ऐ मेरे प्यारे अल्लाह, कमा अहसन तखल्की फहसन खुलूकी, या अल्लाह जिस तरह तूने मेरा ज़ाहिर खूबसूरत बना दिया है, या अल्लाह मेरा बातिन भी उतना ही खूबसूरत कर दे।
तो जब जाहिर और बातिन का मिलाप खूबसूरती के साथ होता है तब एक इंसान वाकईन कामिल हसीन और खूबसूरत बनता है। एक इंसान ज़ाहरी तौर पे सिर्फ खूबसूरत हो तो और बातिनी तौर पे वो इतना खूबसूरत ना हो तो उसके अंदर वो खूबसूरती पैदा नहीं हो सकती, असल में वो शख्सियत डेवलप हो सकती। तो इतनी सारी डेवलपमेंट के बाद जब वो बड़े होते हैं और जवानी को पहुँचते हैं तो वहाँ पे जो है ना जो जुलेखा है वो ज़ाहिर सी बात है उस तरीके से अपने आप को जो है ना वो कंट्रोल नहीं कर पाती, अपनी जो नफसानी ख्वाहिशों के ऊपर कंट्रोल नहीं कर पाती। तो वो क्या करती है, वरा वदत हुल्लती हुआ फी बैती, वो यूसुफ सलाम को बहकाने की अटैम्प्ट करती है। और ये जो वर्ड ना रा वदा यूरा वदू, इसका मतलब ये होता है कि बार बार किसी को कन्विंस करना और मनाना। ये ऐसा नहीं हुआ कि जो उसलूब कुरान का बता रहे, जो अप्रोच है कुरान की, कि वो एक ही दफ़ा यूसुफ सलाम को उन्होंने जो है ना एक अलूर किया या सड्यूस किया या फिर एक ही दफ़ा है ना वो फंदे में है ना फंसाया, उसके बाद फिर आगे पूरा प्रोसेस हुआ। नहीं, रॉ वादा वर्ड जो है आगे भी आएगा एक आध दफ़ा, मैं इसको दोबारा समझाऊंगा, जिसमें आप बार बार किसी को मुख्तलिफ अंदाज से कन्विंस करते हो, बहकाने की कोशिश करते हो। और अल्लाह ताला की खूबसूरती देखें, अल्लाह ताला इतने शर्म और हया वाले हैं, इतने शर्म और हया वाले, जो अल्लाह ताला ने जो उसलूब अपनाया कुरान के अंदर वो क्या है, वरा वदत हुल्लती हुआ फी बैती अन नफसी, मतलब बहकाया उस औरत ने जिसके घर में यूसुफ अलैहि सलाम थे उसके नफ्स से। मतलब ठीक है, बहकाने को, सेड्यूस करने को अल्लाह ताला ने मेंशन किया, ढाई बात है वो करना था, लेकिन उसके अलावा किसने किया, ना यूसुफ अलैहि सलाम का नाम लिया ना उस औरत का नाम लिया। ये अल्लाह ताला की कुरान के मिरेकल्स और खूबसूरती में से खूबसूरत है, खूबसूरती है। बहुत सारे लोग इसमें जो है ना ये भी सवाल करते हैं कि बहुत सारे अहकामात कुरान के अंदर सिर्फ मर्दों के लिए आते हैं, औरतों के लिए नहीं है जी। और इसी तरीके से जो जन्नतों के अंदर जो अल्लाह ताला ने नेमतें रखी हुई हैं, चाहे वो हूर हों या किसी और फॉर्म के अंदर रखी हुई अल्लाह ताला ने, तो उसमें औरतों के लिए उस तरह तذکرہ नहीं मिल रहा होता। तो उसका जवाब ये है कि पहली बात ये है कि जिस तरह अल्लाह ताला ने मुखातब किया हुआ है मर्दों को, तो अगर उसमें औरत को डिस्कस नहीं किया तो वो अंडरस्टूड है कि वहाँ पर औरत भी मौजूद है, या फिर अगर ना हो तो कहीं पर अल्लाह ताला बिल्कुल अलग अलग तरीके से, जैसे सूरह नूर के अंदर आता है कुल लिल मोमिनीन यगुज़ू, मोमिनीन से कहे अपनी नज़रों को नीचे करके रखें, इसी तरीके से अल्लाह ताला ने वहाँ पे औरतों को अलग से मुखातब किया और कहा कि वकुल लिल मोमिनात यगुज़ू मिन अबसारिन्ना, मोमिनात से कह दें कि वो भी अपनी नज़रों को झुका के रखें। हालांकि अगर अल्लाह ताला कहते हैं कि मोमिनी नज़र झुका के रखें तो वहाँ पर वो अंडरस्टूड था कि मोमिनात के लिए भी यही हुक्म है। अगर कोई अल्लाह ताला की कहीं पर बशारत दे रहे हैं बुशरा लिल मोमिनीन की, खुशखबरी है मोमिनीन के लिए या फिर मोहसिनीन के लिए या सौबरीन के लिए, तो वहाँ पर अंडरस्टूड है कि वहाँ पर वो मुजक्कर भी है, वो मोनस भी है, वो मैस्कुलिन के लिए भी, वो फेमिनिन के लिए भी है, दोनों के लिए वो अंडरस्टूड है। तो ये अल्लाह ताला ने बार बार तस्करा क्यों नहीं किया औरतों का, या जो हमारे जो मोनस के सीगे जो होते हैं, फेमिनिन जो वर्ड्स होते हैं उसके साथ, उसका एक रीज़न ये है कि कुरान लेंथी हो जाता, ठीक है जी। दूसरा ये अल्लाह ताला के अंदर एक शर्म हया का आंसर बहुत ज़्यादा है, अल्लाह ताला बहुत सारी चीज़ों के अंदर बहुत शर्म करते हैं इस तरह के मामला के अंदर, हालांकि अपने हाथों से बनाई हुई मखलूक है। तो इस वजह से अल्लाह ताला ने बड़े ढके छुपे अंदाज के अंदर ये बात रखी। तो हमारे लिए क्या लेसन है इसके लिए कि कभी अगर हमें इस तरह की कोई बात करनी पड़ भी जाए तो आप क्या करें, अल्फाजों का चुनाव और उसके लिए बड़े कोई एक्सप्लिसिट और एक्सपोज वर्ड जो होते हैं वो ना इस्तेमाल करें, बल्कि हया जो है ना बहुत मैटर करती है। और एक और हया के बारे में आता है कि ईमान के जो है ना शाखों में से एक शाख है, और एक रिवायत में आता है कि जब हया मर जाए, जब तुम्हारे अंदर हया ना रहे ना किसी चीज़ की, फसना आमा शेता, उसके बाद फिर तुम जो चाहो तुम वो करो। तो दुनिया के अंदर बहुत सारे कामों से रोकने के लिए अल्लाह ताला ने जो कवर और जो बैरियर रखा हुआ है वो हमारे लिए हया का रखा हुआ है, जिस उस हया के तहत हम बहुत सारे कामों से रुक जाते हैं। कभी कभी एक इंसान को किसी के ऊपर बड़ा गुस्सा आता है लेकिन उसको हया आती है कि यार अगले का एक लेवल है, एक मकाम, एक मर्तबा, एक एज है और एक हस्ती है अगला, तो मैं उसके साथ ये लफ्ज़ जो उसके अंदर पल रहे होते हैं मैं उस लफ्ज़ का चुनाव नहीं कर सकता। तो ये चीज़ें कौन रोकती हैं, हया रोकती है, जिसको अल्लाह ताला कहते हैं कि जब हया मर जाए तुम्हारे अंदर, फसना मैं शेता, उसके बाद फिर तुम जो है ना एक एक बितके हुए जानवर की तरह हो जिसको कोई लगाम नहीं है, फिर तुम डू वट एवर यू वॉन्ट टू डू, फिर तुम जो चाहो तुम वो करो और तुम्हें कोई रोकने वाला नहीं है। तो हमें अपनी हया के ऊपर बहुत काम करना है कि
एक क्या चीज़ है जिससे हमारी हया बढ़ेगी और क्या क्या चीज़ें जिससे हमारी हया कम होगी, इन चीज़ों के ऊपर बड़ा आपने जो है ना काम करना है। और याद रखिएगा العلم بالتعلم والحلم بالتحلم والصبر بالتصبر, मतलब चाहे वो इल्म हो कैसे आएगा, पढ़ पढ़ के, पढ़ पढ़ के, पढ़ पढ़ के आएगा। इसी तरीके से वक़ार, आजजी जो किरदार और शख्सियत, ये कैसे बनेगी, बनाने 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 से आएगी। सब्र कैसे आता है, कर करके आता है, ठीक है जी। ये एक्सरसाइजेस आपको करनी पड़ेंगी। सब्र आपने कैसे करना है कि आपको एक चीज़ बुरी लगे, आप अपने आप से मुआहदा करें इंटरनली कि मैं सब्र करूँगा, मैं रिएक्शन नहीं दूँगा। तो जब आप ये करते रहेंगे तो नफ्स को आदत बन जाएगी। इसी तरीके से जब आप बहुत सारी चीज़ों के अंदर हया करते रहेंगे, और इससे पहले का प्रोसेस है वो क्या है कि आप पहले ये देखें क्या चीज़ हया वाली हैं और क्या चीज़ हया वाली नहीं है। तो पहले आप वो दो बॉक्सेस बना लें कि किन चीज़ों में मैं हया से काम ले रहा हूँ और किन चीज़ों में मैं हया से काम नहीं ले रहा। तो जिन चीज़ों में हया से काम नहीं ले रहे उस पर आहिस्ता आहिस्ता आप काम करें कि हाँ जी मैं इस अब जो आएगा तो मैं इसमें हया करूँगा, अब जो आएगा मैं हया करूँगा, अब जो आएगा मैं हया करूँगा, ठीक है जी। तो फिर आपके जो है ना वो कर करके आप एक हयादार इंसान बन सकते हैं। तो उसके बाद क्या हुआ, वगल्लकत अलअबवाबा, तो एक दफ़ा जो है ना सीड्यूस किया, फिर किया, तो आखिरी स्टेज क्या आया, वगल्लकत अलअबवाबा, तो उन्होंने एक दफ़ा इस तरह चाल चली कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को बुला के उन्होंने जो दरवाजे थे बहुत सारे दरवाजे बंद कर लिए। अब कुछ रिवायत में आता है कि 7 थे, कुछ में कुछ थे, और उस पर कुछ बहना मूवीज़ और क्लिप्स भी बनी होती हैं। लेकिन बहरहाल कुरान का जो उसलूब और जो अप्रोच है वो हमें समझाती है, वर्ड गल्लका, गल्लका युगल्लिकु तगलीक का मतलब होता है बाब तफ़ईल से। इसके अंदर शिद्दत पाई जाती है कि उन्होंने दरवाज़ों को बहुत मजबूती के साथ बंद किया, और वर्ड अबवाब इस बात के ऊपर हमें दलालत करते हैं कि वो दरवाज़ा नहीं था, दरवाजे थे। अब वो दो थे, दो से ज़्यादा थे, वो जितने भी थे, तो बहरहाल उसको जुलेखा ने बहुत मजबूती के साथ बंद किया कि वो इतनी आराम से वो बंद ना हो सके। तो वकालत है तलक, जब सारे उसने अपने दुनियावी असबाब और मीन्स एंड मीडियम और बैरियर्स को ख़त्म कर दिया, उसके बाद उसने कहा यूसुफ अलैहिस्सलाम को उस गुनाह की दावत दी और कहा है तलक कि अब तुम आ जाओ। कौल मआज़ल्लाह, इस वक्त के ऊपर उन्होंने क्या बोला, अल्लाह की पनाह, अल्लाह की पनाह, इन्नहु रब्बी अहसन मथवाज, यकीनन जो मेरा रब है उसने मेरा बड़ा अच्छा ठिकाना बनाया है। इसे कहते हैं शुक्रगुजारी। और ये मैंने बताया था आपको पहले भी कि ये वक्त होते हैं जब एक इंसान परखा और जांचा जाता है, जब वो एक आजमाइश और एक उस भट्टी के अंदर डाला जाता है, तब उसकी सब्री, उसका साबिरपन, तब उसका शाकिरपन तब दिखता है। आम हालात में इंसान को सब्र शुक्र करना नहीं पड़ता, लेकिन कुछ ख़ास वक्त होते हैं जब एक इंसान के ऊपर स्ट्रेस और एक ज़ोर डाला जाता है, तब वहाँ पे उसका पता चलता है कि ये यहाँ पे एक बेसब्रा इंसान है या फिर बहुत शाकिर इंसान है, बहुत शुक्रगुजार इंसान है। तो जब उनके ऊपर उस लेवल का स्ट्रेस डाला गया, तो उन्होंने दो एस्पेक्ट से इसकी हम तफसीर करेंगे, तो उनके पास अल्लाह के एतबार से भी बहुत सारी नेमतें थीं, क्योंकि जहाँ पे जो वर्ड बोला गया वो रब बोला गया है, रब्बी, मेरा रब, और रब्बी जो है ना वो इंसानों के ऊपर ही बोला जाता है, और रब्बी जो है ना वो अल्लाह के ऊपर ही बोला जाता है। रब एक्चुअल में कहते हैं पालने वाले को, तो अरबों के यहाँ रब्बुद्दार का कॉन्सेप्ट भी है कि घर का पालने वाला, तो वो इंसान के लिए भी इतना हम वर्ड बोलते हैं ना, हमारे मुरब्बी हैं, मतलब हमारे मेंटोर हैं, हमारे बड़े हैं। तो एक एस्पेक्ट उनका जो है ना मखलूक के एस्पेक्ट से है कि जो मखलूक में मेरे जो आका थे उन्होंने मेरा बड़ा अच्छा ठिकाना बनाया, मतलब मैं उनके एहसानों तले दबा हुआ शख्स हूँ। और एक वो है जो परवरदिगार के लिए, अल्लाह के लिए उन्होंने बोला कि मेरे रब ने, मेरे अल्लाह ने मेरा ऐसा ठिकाना बनाया, मैं उसकी नेमतों के आगे और मैं उसके एहसानात के वज़न के आगे दबा हूँ। मैं उस, मतलब ये होती है इंसान की शुक्रगुजारी कि वो इस तरीके से शुक्रगुजारी अदा करे। ये एक एक्सट्रीम लेवल है कि जब कोई गुनाह की दावत मिले और ख़ास तौर पे उस घर से मिले जहाँ पे अल्लाह ताला ने एक ठिकाना रखा हुआ था, जहाँ पे उस शख्स ने हालांकि नहीं बनता, वो ख़रीद के लेके आया था एक तरीके से, वो ग़ुलाम बना के लेके आया था, लेकिन उसने बहुत बड़ी नेमतें की, बहुत बहुत सारी नेमतों के साथ उनको जो है ना पाला। तो ये वो शुक्रगुजारी होती है जिसको उन्होंने कहा कि मैं इसको पे बैक गुना करके नहीं कर सकता, मैं ख़यानत करके नहीं कर सकता। तभी उन्होंने कहा कि इन्नहु रब्बी अहसन मथवाज, कि मेरे रब ने मेरे पर बहुत सारी नेमतें की, मेरा बड़ा अच्छा ठिकाना बनाया था, मैं तो कुएं के अंदर पड़ा हुआ था, मैं तो एक गांव के अंदर था, मुझे यहाँ लाया, मुझे तो
आदाब ज़िंदगी सिखाई यहाँ पे, मेरे लिए तो एक यूनिवर्सिटी वाली चीज़ थी। मैं उसी के अंदर जिस प्याले में मैंने खाया, क्या मैं उस प्याले में छेद कर दूँ? तो इन्नहु लज़ालिमून, यकीनन बात यह है, हकीकत यह है, जो ज़ालिम है वो कभी भी कामयाब नहीं होते। अच्छा, इसके अंदर एक और एक बात है, जब हम बात करते हैं हमारी सोसाइटी के अंदर मर्द और औरत का जो मिलाप है, जिसको हम मिक्सिंग भी कहते हैं और मिक्स गैदरिंग्स भी कहते हैं, तो शरीयत में हमेशा से इसके ख़िलाफ़ बड़ा एक स्ट्रॉन्ग आपको जो है ना उसूल मिलेंगे। रिवायत के अंदर आता है कि जब दो मर्द और औरत जो नामहरम हो वो अकेले हों, तो तीसरा उनके अंदर शैतान होता है। ये एक बड़ा मुसलमा एक उसूल है जो हमें हदीस से मिलता है। तो हमेशा हया के भी पहलुओं में से एक पहलू ये है कि आपने खिलवत इख्तियार नहीं करनी, चाहे कुछ भी हो जाए, दुनिया के कोई भी उसूल बन जाए, कुछ भी हो जाए, अगर वैसे कोशिश ये करें कि जो आपके जो अपोजिट जेंडर है उनके, अल्लाह ताला ने एक कशिश रखी है आपके लिए, अल्लाह ताला ने एक इंसान के नफ्स के अंदर झुकाव रखा हुआ है, बैंड होना रखा हुआ है, तो कोशिश पहले ये करें कि आपने दूर दूर से डील करना है। लेकिन कभी ऐसा हो जाता है ज़िंदगी के अंदर, कोई ऐसा पाला पड़ जाए कि जहाँ पर आपका बड़ा क्लोज इनकाउंटर हो रहा हो अपोजिट जेंडर से, तो वहाँ पर आपने औरतों के लिए क्या है कि वहाँ पे भी खिलवत ना हो, अगला कम से कम कोई दो हो, कम से कम कोई दो हो, या फिर कोई ओपन पब्लिक प्लेस में इस तरह का कोई काम हो कि जहाँ पे लोगों की नज़रें हों, लोग देख रहे हों, एक ही है। और अगर मर्दों की साइड से हो तो भी आपने ये करना है कि एटलीस्ट आगे दो लोग बैठे हुए हों, ताकि वो तीन का जो काउंट है वो पूरा हो और हदीस का जो वो फुलफिल ना हो कि जब दो नामहरम लोग बैठे होते हैं, अब वो कहीं भी बैठे हुए हों, वो क्लास के अंदर बैठे हुए हों, किसी बस में बैठे हुए हों, वो किसी ट्रेन में बैठे हुए हों, तो वहाँ पे तीसरा शैतान होता है। मतलब क्या है कि वहाँ पे शैतान का जो वार है वो बड़ा आसान होता है। क्यों? क्योंकि देखें कि इंटरनली अल्लाह ताला ने कशिश रखी है दोनों के अंदर, तो वो जब अपने अंदर आएगी तो एक्सटर्नली शैतान जो है वहाँ पर अपने पूरे अंदाज से जो है ना अपने जो उसके आर्सनल्स हैं वो चला सकता है। तो इसी वजह से आपने हमेशा क्या करना है, अपने आप को बचा के रखना है। और यहाँ पर एक बड़ी प्यारी रिवायत है जो उन्होंने माद अल्लाह बोला कि अल्लाह की पना कि मैं अपने रब के साथ जो है ना ख़यानत नहीं कर सकता, उसने मुझे बड़ा अच्छा ठिकाना बनाया। एक हदीस है बड़ी प्यारी, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं सबअतुन युज़िल्लुहुमुल्लाहु फी ज़िल्लिही, सात किस्म के लोग हैं जिसमें एक यूसुफ अलैहिस्सलाम का भी शुमार होता है और इस तरह के औसाफ का शुमार होता है। सबअतुन युज़िल्लुहुमुल्लाहु फी ज़िल्लिही, सात किस्म के लोग ऐसे हैं जिनको अल्लाह ताला अपने अर्श के साए में जगह देगा, और अर्श का साया उस दिन कितना कीमती होगा, यौम ला ज़िल्ला इल्ला ज़िल्लुह, जिस दिन अल्लाह के अर्श के साए के अलावा कोई साया नहीं होगा, और धूप और गर्मी इतनी होगी, रिवायत में आता है सूरज तो एक नेज़े के ऊपर होगा, एक नेज़ा जितना होता है ना उतने हमारे दूरी पे इतना सूरज होगा, और लोग अपने गुनाहों के हिसाब से उसके अंदर डूबे हुए होंगे, कुछ ऐसे होंगे जिनके सिर्फ टखनों तक डूबे हुए होंगे उनके गुनाह इतने, कुछ ऐसे होंगे जो अपने पेटों तक डूबे हुए होंगे, कुछ ऐसे होंगे जो पूरे ही डूबे हुए होंगे अपने गुनाहों के अंदर, इतना पसीना उतनी स्वेटिंग हो रही होगी। तो उस दौर के अंदर जब नफसा नफसी का आलम होगा, कुछ लोग ऐसे होंगे जिनको अल्लाह के रसूल कहते हैं कि वो अल्लाह के अर्श के साए में होंगे, और उस दिन अल्लाह के अर्श के साए के अलावा कोई साया नहीं होगा। उनमें से एक क्या है, वरजुलुन दाअतहु इमरातुन दात हस्बिन व जमालिन फ़क़ाल इन्नी अख़ाफ़ुल्लाह, यही वो अल्फाज है कि उनमें से एक शख्स वो है कि जिसको दुनिया के अंदर एक ऐसा दौर, एक ऐसा वक्त आया था जब उसको दावत गुनाह मिली थी, जब उसको गुनाह की दावत मिली थी एक औरत की तरफ से, और वो औरत जो है वो राह चलती औरत नहीं थी, बल्कि उसकी खसूसियात क्या थी, ज़ात हस्बिन, मतलब वो बड़ी अच्छी फैमिली बैकग्राउंड से ताल्लुक़ रखती थी, दूसरी उसके अंदर जो है क्वालिटी क्या थी, वो जमालिन, वो बहुत खूबसूरत भी थी, मतलब एक बड़ी साउंड फैमिली और बहुत खूबसूरत औरत की तरफ से एक इंसान को गुनाह की दावत मिले, जो कि ज़ुलैखा में पूरी फुलफ़िल होती है। तो वहाँ पे वो पूरा इख्तियार होने के बावजूद क्या कहते हैं, इन्नी अखाफुल्लाह, मैं अल्लाह ताला से डरता हूँ, मैं ये काम नहीं कर सकता। तो ये अदा अल्लाह ताला को इतनी पसंद है, अल्लाह ताला ने एक ख़ास कैटेगरी रखी हुई है क़यामत के दिन, जिसको अल्लाह ताला अपने अर्श के साए में जगह देगा, क्योंकि उसने क्या कहा था, इन्नी अखाफुल्लाह, मैं अल्लाह ताला से डरता हूँ, मैं ये काम नहीं कर सकता। अब वो जो दावत है
वो जो रिक्वेस्ट है, चाहे वो फेसबुक पे आई हो, चाहे वो मैसेजेस पे आई हो, चाहे वो व्हाट्सएप पर कोई अननोन नंबर हो, या कोई कोई आईडी हो, या फिजिकली किसी तरीके से किसी ने आपको अप्रोच किया हो और जिसके अंदर आपको फील हो कि इसके अंदर पाकीज़गियत नहीं है, इसमें निकाह का आंसर नहीं है, तो वहाँ पे आप क्या कहते हैं? इन्नी अखाफ अल्लाह, मैं अल्लाह ताला से डरता हूँ। और बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो निकाह के नाम के ऊपर भी जो है अपनी इज्जत गंवा बैठते हैं, तो ऐसे लोगों को भी चाहिए। और वहाँ पे उनको जो है ना, उनका जो नफ्स है वो उनको समझा रहा होता है, बता रहा होता है, अल्लाह की तरफ से गाइडेंस मिल रही होती है, फल हमा फजूरा व तकवा इल्हाम वहाँ पे हो रहा होता है कि देखो ये चीज़ तुम्हें वहाँ पे ले जाएगी। तो कभी कभी हम अच्छी नीयत के बावजूद भी हम बुरे कामों के अंदर पड़ जाते हैं, तो हमने ऐसा नहीं करना, अपने आप को बचा के रखना। याद रखेगा, इज्जत गंवाना बड़ा आसान है, कुछ मिनट्स और सेकंड लगते हैं, लेकिन इज्जत को संभाल के रखना बड़ा मुश्किल काम है। इसकी मिसाल ऐसे लें, एक दरख्त को परवान चढ़ाना और एक दरख्त को उसके उरूज पर लेके जाना बहुत मुश्किल काम है। पहले वो ज़मीन को हमवार करेंगे, फिर उसमें खड्डा करेंगे, फिर उसमें बीज डालेंगे, फिर उसमें सॉइल डालेंगे, फिर उसमें मिट्टी डालेंगे, फिर उसमें है ना और 10 चीज़ें आप उसमें ऐड करेंगे, फिर उसके है ना पानी तरीके से देंगे, फिर उसकी रोज़ की देखभाल होगी। तो बड़ी जो उसकी नशोनुमा परवान बड़ी मुश्किल से चढ़ती है, बड़ा उसमें सालों का एक अरसा लगता है। और उस दरख्त को काटना हो तो अब ऑटोमेटिक वो लेके आए तो मेरे ख्याल में 10 मिनट भी नहीं लगेंगे, वो दरख्त कट जाएगा। तो ज़िंदगी में थाम के रखना चीज़ों को, संभाल के रखना मुश्किल है, बर्बाद कर देना तो बड़ा ही आसान है। तो इस तरह से अपने ईमानों को संभाल के रखें, अपनी पाक दामनियों को संभाल के रखें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दुआ बताया करते थे, बहुत सारे मेरे बहन भाई ऐसे होंगे जो इस तरह के मामलों में होंगे, वो ये दुआ पढ़ें, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल हुदा व तुका वल अफाफा वल गिना, या अल्लाह मैं आपसे सवाल करता हूँ हिदायत का, तकवे का, पाक दामनी का, या अल्लाह मेरा जो ईमान है, या अल्लाह जो मेरी इज्जत है, या अल्लाह उसको तू बचा के रखी, वल आफाफ वल गिना और आखिर में गिना का, ये दुआ मांगा करें सुबह शाम कि अल्लाह किसी ऐसे मौके पे ना लेके आए हमें कि जहाँ पे हम ऐसी चीज़ का इनकाउंटर कर बैठें जो जो ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन, मतलब जिसकी हमारी वो वज़न जिसको हम उठाने की सताहत ना रखते हों, अल्लाह हमारे ऊपर ऐसा वज़न ना डाले। ला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहू अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिना रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिही, या अल्लाह हम पे ऐसा बोझ ना डाली जिसकी हमारी ताकत ही सख्त ही ना उठाने की। आगे तो वो जो डिस्टेंसिंग है ना, हमें हमेशा हया का एक बहुत बड़ा एलिमेंट ये, अपने ऑपोजिट जेंडर से डिस्टेंस रखना, चाहे वो मज़हब के मामले में हो, चाहे वो किसी ज़रूरियात को पूरी करने के मामले में हो, चाहे वो किसी नीड को पूरी करने के मामले में हो, आपने अपना जो है ना हमेशा काम पूरा रखना है। वलाक़द, जब भी अल्लाह के रसूल सल्लम ने औरतों के लिए ख़ास बोला कि आपने जब भी कभी ऐसा मौका आ भी जाए, आपने मर्दों से एक ख़ास सख्ती और करख्तगी से बात करनी है। कुरान के अल्फाज हैं, कहीं उसके दिल के अंदर कहीं पे अगर कोई लूप होल हो तो वो कहीं वहाँ पे जो है ना वो इंडल्ज ना हो जाए। वलक़द हम्मत बिही व हम्मा बिहा लौला बुरहाना बिही, अल्लाह ताला कहते हैं कि यकीनन वो औरत जो है यूसुफ अलैहिस्सलाम का इरादा उसने यकीनन कर लिया था। लाम और कद जो होता है ये कसम के मुकाबले होता है और बहुत पावरफुल ये वर्ड होता है कुरान के अंदर कि बिलाशुबा यकीनन उसने तो इरादा कर लिया था पूरा पूरा। व हम्मा बिहा लौला बुरहाना बिही, और यूसुफ अलैहिस्सलाम भी उस गुनाह का इरादा कर लेते अगर वो अपने रब की उस दलील को ना देखते, उस बुरहान को ना देखते। अल्लाह ताला ने उस वक्त कोई या तो कोई इल्हाम था या फिर जिब्रील अलैहिस्सलाम, मुख्तलिफ रिवायत आती हैं, को भेजा था जिसके थ्रू अल्लाह ताला ने उनको इस गुनाहों से बचाया। और आगे अल्लाह ताला क्या कहते हैं, कज़ालिका लिनसरिफा अनहु सुअ वल फहशा, इसी तरीके से हमने उनको उस बुराई से और फहाशी से दूर किया। क्यों? इन्नहु मिन इबादिना अल मुखलसीन, क्योंकि वो तो हमारे बंदे थे, और कैसे बंदे? चुनीदा बंदों में से, मुखलिस मुखलसीन जिनको हमने खालिस खासम खास कर लिया था अपने लिए। तो यहाँ पे एक बड़ा एक अच्छा टॉपिक निकलता है हमारे लिए, एक लेसन, एक हिकमत निकलती है हमारे लिए कि अपने आप को इंसान जंगों के लिए तैयार रखता है। ये भी एक तरह से एक इनकाउंटर था, एक जंग थी, एक नफ्स की, एक नफ्स के ख़िलाफ़ एक जंग थी। तो अल्लाह ताला क्या कहते हैं कि हमने उनको दूर किया सुअ वल फहशा, बुराई से और उस फहाशी से, क्योंकि वो हमारे बंदे थे, वो अल्लाह के बंदे थे, और वो मुखलसीन, वो खालिस और खासम खास बंदों में से हमारे बंदे थे। तो
आप एक हदीस के अंदर आता है, तुम शुक्र गुजारी की जो स्टेट है तुम उसमें तुम अल्लाह को याद रखो तो अल्लाह ताला तुम्हें तुम्हारे बुरे दिनों के अंदर तुम्हें याद रखेगा। तो ये है वो दौर कि जब इंसान पहले से उस चीज़ की तैयारी करे। अब इसके अंदर बड़े बड़ी हिकमतें हैं, इसमें हमारे जो है ना फाइनेंशियल एस्पेक्ट भी आ जाता है कि इंसान अच्छे दौरों के अंदर अपने बुरे हालात के लिए तैयारी करता है। इसी तरीके से इंसान के जो वो इख्तनामा खमसन कबला खमसन की पूरी जो रिवायत है, यहाँ पे इसका इतलाक होता है कि पांच चीज़ों को पांच चीज़ों से पहले गनीमत जानो, और उसमें से एक क्या है कि जब तुम्हारे पास टाइम ही टाइम है तो तुम गनीमत जानो इस चीज़ से कि हो सकता है कल को तुम्हारे पास टाइम ना हो, मसरूफियत इतनी बढ़ जाए। इसी तरीके से आज तुम्हारे पास जवानी है, आज तुम्हारे पास सेहत है, तो तुम उसके अंदर तैयारी करो इस बात की कल को तुम्हारे पास ये जवानी नहीं होगी, कल को तुम्हारे पास ये सेहत नहीं होगी, तो उसके लिए तुम अपने आप को तैयार करो। मतलब क्या है कि तुम अच्छी हालत के अंदर पूरा वर्कआउट और एक्सरसाइजेज और अपनी वर्किंग और प्लानिंग करके रख लो कि कल को तुम्हारे ऊपर बुरा वक्त आए। इसके अंदर ये बात नहीं कि तवक्कुल के मुनाफी है, ये बात कि तवक्कुल के मुनाफी बिल्कुल भी नहीं। और आगे जैसे आएगा, अल्लाह ताला ने अपने नबी के ज़रिए किस तरीके से 7 साल उस तरह की प्लानिंग पूरी कराई, तो ये हमारे तवक्कुल के बिल्कुल मुनाफी नहीं है कि अगर हम फ्यूचर के अंदर किसी चीज़ को प्लान करके रखते हैं। तो हमेशा अपने अच्छे हालात में अल्लाह ताला हमेशा हर इंसान को वक्त देता है, याद रखिएगा। आप तैयारी करें अपने बुरे वक्तों की, जो कि रूहानी तौर पे यहाँ हो गई और जो माशी तौर पे इकनॉमिकली कैसा हुआ वो हम आगे जाके देखेंगे। वस्तवक्कल बाबा, और फिर वो दोनों दौड़े दरवाजे की तरफ। वक़द्दत कमीसहू मिन दुबुरिन वल्फया सय्यदहा लदल बाब, और फाड़ दिया उसने उसकी कमीज को पीछे से, और इसी टाइम में वालफया सईदा रदल बाब, उन दोनों ने पाया अपने सैयद को, अपने बड़े को दरवाजे की जानिब। तो उधर देखते जैसे उसने देखा कि उसका शौहर आ गया जुलेखा का, तो उसने वहाँ पे उसी वक्त पांसा पलटा और वो कहती है, मा जजाऊ मन अरादा बिअहलिक सूअन इल्ला अन युज़ना व अज़ाबुन अलीम, उस इंसान की क्या जजा हो सकती है जो अपने ही घर वालों के साथ बुराई का इरादा करे, मगर ये कि उसको कैद में डाल दिया जाए, अव अदाबुन अलीम, या फिर क्या कर दिया जाए, दर्दनाक अदाब दे दिया जाए। कौला, अब यूसुफ अलैहिस्सलाम अपनी सफाई के अंदर कहते हैं, हिया रौवदतनी अन नफसी, इसने मुझे जो है ना सड्यूस करने की कोशिश की थी, इसने मुझे बहकाने की कोशिश की थी, मैं नफ्स से वह शहीदा शाहिदों में नहलिया, और इसी के घर वालों में से एक शाहिद भी अब उसको बुला लेगा। तो फिर उसने ये गवाही दी, उसने ये मैटर को सॉल्व किया कि ठीक है जी, हम मसले को एक्सटर्नल एविडेंस से सॉर्ट करने की कोशिश करते हैं। इनका ना कमीस हो खुदा मिन कबल, अगर जो कमीस है, जो आपकी जो जो कपड़ा है वो सामने से फटा हुआ है, फसदकत वह हुआ मिनल कादिबीन, तो फिर तो वो औरत जो है ना, जो जुलेखा है अजीज़ मिस्र की बीवी है, वो सच्ची है और यूसुफ अलैहिस्सलाम झूठों में से हैं। वह इनका ना कमीस हो खुदा मिन दुबरिन, और अगर जो कमीस पीछे से फटी हुई है, मतलब यूसुफ अलैहिस्सलाम भाग रहे थे उसे पीछे से पकड़ा था, फकजबत, तो वो औरत झूठी है, वह हुआ मिन सौदकिन, और वो सच्चों में से है। फिर जब ज्यूरी बिठाई गई और देखा गया, फलम्मा रआ कमीसहू, जब उन्होंने की कमीज़ देखी, कुद्दा मिन दुबुरिन, कि वो पीछे से फटी हुई है, क़ाला इन्नहु मिन कैदिकुन, तो उसी वक्त उस अजीज़ मिसर ने कह दिया, इन्नहु मिन कैदिकुन, ये तुम औरतों की जो है ना चाल है, इन्नहु मिन कैदिकुन, ये यकीनन तुम औरतों की चाल है, इन्ना कैदकुन अज़ीम, यकीनन तुम लोगों ने एक बड़ा अजीम प्लान किया, एक अजीम प्लॉट किया तुमने, बड़ा अदीब तुमने जो है वो मकर और चाल तुमने चली है। इस आय से ये भी पता चलता है कि उस सोसाइटी के अंदर जो बेहयाई थी वो बहुत ज़्यादा आम थी, और वो माशरे की रगों के अंदर सराहियत कर गई थी। उसकी दलील क्या है, इन्नहु मिन कैदिकुन, कि उसने कहा ना कि तुम लोगों की तरफ से चाल है असल में, और कुन्ना की उसने ज़मीर इस्तेमाल की, उसने ये नहीं बोला कि ये कई दुखी कि तुम एक ही है, बल्कि उसने क्या बोला, कई दिकुन्ना, तुम सब औरतों की ये चाल है असल में, इन्ना कई दिकुन्ना अज़ीम, मतलब उस सोसाइटी के अंदर जो उस टाइम पे जो बेहयाई थी इस तरीके से जो सराहत कर गई थी। आगे अज़ीज़ मिसर कहते हैं, यूसुफ़ अअरिज़ अन हाज़ा, जब देख लिया कि भाई जो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम है वो बेगुनाह हैं और उनकी अपनी जो बीवी है वो गुनहगार है, तो जाहिर सी बात है ऐसे में इंसान इंसाफ थोड़ी करता है। तो उसने क्या कहा, यूसुफ अअरिज़ अन हाज़ा, यूसुफ़ इस मसले से तुम एराज़ करो, और उसको बोला, वस्तग़फ़िर लिज़म्बिक, और अपने तुम गुनाह की जना
زلیخہ تم اپنے گناہ کے استغفار کرو، انکی کنتی من الخواتین، یقیناً تم ہی خطا کاروں میں سے ہو۔ اور یہاں پہ ایک چیپٹر جو ہے وہ کلوز ہو جاتا ہے، اس کلوز روم کے اندر جو باتیں ہوئیں گی، پھر آگے جو انشاءاللہ آیات شروع ہو رہی ہیں وہ نصفتن فی المدینہ، جو ہماری سوسائٹی کی جو عورتیں ہیں وہ جو ہے یہاں پہ آ جاتی ہیں۔ اور یہاں پہ ہمارے ایک شیخ تھے، شیخ ابو نعمان بشیر صاحب ماشاءاللہ، تو وہ جب ہمیں پڑھا رہے تھے تو انہوں نے استدلال دیا، پیش کیا، اللہ عالم صحیح ہے غلط ہے۔ وہ کہتے ہیں جب اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتے ہیں کہ شیطان کی چالوں کے بارے میں، تو وہاں پہ ورڈ یوز کرتے ہیں کان ضعیفہ کے الفاظ ہیں، کہ جب شیطان چال چلتا ہے تو وہ بڑی کمزور ہوتی ہے، شیطان اس طریقے چال نہیں چل سکتا۔ لیکن جب اللہ تعالیٰ نے عورتوں کے لیے یہ لفظ بولا تو وہاں پہ کیا قرآن کے لیے ورڈ یوز ہے، قید کن عظیم، کہ جب اس میٹر کے اندر، خاص طور پہ جب انسان اس ڈیزائرفل میٹر کے اندر جب کوئی چال ہوتی ہے، وہ قید کن عظیم بڑی خطرناک ہوتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس خاص طور پہ ان مسائل کے ساتھ جو مسئلے ہوتے ہیں اس سے ہمیں دور رکھے اور ہمیں پاک دامنی عطا کرے۔ انشاءاللہ کل کے سیشن میں ہم وقول نصفتن فی المدینہ، جو مدینہ اس شہر کی جو عورتوں کا جو قصہ وہاں سے شروع ہوتا ہے، وہاں سے ہم انشاءاللہ اس کو کنٹینیو کریں گے۔ باقی کچھ سلام آئے ٹیکسلا سے، جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید ہے جی آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہمارے روزوں کو، ہمارے صیام کو، ہمارے قیام کو، اور ہمارے طعام کو، ہمارے کھانے پینے کو قبول فرمائے اور اس میں برکت عطا فرمائے۔ اقول قولی هذا، استغفر الله لي ولسائر المسلمين، واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين۔